बजट कम है और DDR5 में पीसी लेने का प्लान कर रहे हो तो ये सब पीसी एक नंबर होता है। गजब। अब देख लो ना इसी पीसी का कॉन्फ़िगरेशन Ryzen 5 8500G M5 सॉकेट वाला और इसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी एक नंबर है। रैम 16GB, SSD 500GB Gen 4, मदरबोर्ड B650 बॉम्बर और सप्लाई एंटी-स्पोर्ट का BS500। इसमें कैबिनेट तुम अपने हिसाब से करके इधर उधर बजट 40,000 तक ले जा सकते हो। अब 35 से 40,000 भी बजट है तो ऐसा पीसी M5 सॉकेट में DDR5 में बिल्ड हो जाता है और इसमें तुम गेमिंग एडिटिंग का काम बिना ग्राफिक्स कार्ड लगाए भी कर सकते हो। खैर ये तो है वेबसाइट ऑर्डर, तुमको भी वेबसाइट से लेना है तो NCL कंप्यूटर में जाके खरीद सकते हो या मेरे लिंक से भी ले सकते हो। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब करते हुए निकलना। खत्म।